राइट। सर्दी और खांसी के अक्सर पेशेंट ज़्यादा मिलते हैं और काफ़ी परेशान भी कर देता है। दोस्तों, मैं आज जो मेडिसिन के बारे में बात कर रहा हूँ वो एक तरह से प्राकृतिक और आयुर्वेदिक है और उसका उपचार ही बहुत बढ़िया है। आप लोग देखेंगे कि हल्दी एक ऐसी चीज़ है जो समस्त रोगों का एक तरह से उपचार कर सकती है। सर्दी हुई है, नाक जाम है, पानी आता है नाक से, कफ है, गला रुध गया है, आवाज़ साफ नहीं आती, तो घबराएं नहीं। एक चुटकी हल्दी 1 कप पानी में डाल करके पकाएं, उसमें थोड़ा सा दूध डाल दें या दूध में ही 1 चुटकी हल्दी डाल करके खाना खाने के बाद सुबह या तो खाली पेट ले लें तब भी ठीक रहेगा, खाना खाने के बाद लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और शाम को भी आप भोजन के 20 मिनट के बाद उसको लें तो काफ़ी अच्छा रहेगा, जिससे जो लार जैसी जो ग्रंथियाँ जो जिसमें टायलिन होता है जो खाने को पचाता है वो उसका क्षरण नहीं होगा, कोई आपको नुकसान नहीं होगा। इस नाते हम कहना चाहेंगे कि भोजन के 20 मिनट के बाद ही आप इसको लें तो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों, बहुत ज़्यादा महंगी दवाएं करना और ये सोचना कि ज़्यादा महंगी दवा ही अच्छी होगी तो कोई उचित चीज़ें नहीं है, ना ही सत्य हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि हमको ये सोचना चाहिए कि बीमारी क्या है, क्या लक्षण है और कैसे इसका उपचार किया जाए तो कम से कम खर्च में भी इसका इलाज संभव है। हमारे आसपास, हमारे घर में, खेत में, खलिहान में बहुत सारे ऐसे जड़ी बूटी पदार्थ हैं जिसको हम समझ नहीं पाते, जिसकी पहचान नहीं कर पाते। अगर पहचान करें तो हमारे घर में मसाले हैं, सब्जी बनाते हैं, बढ़िया सा सब्जी बन गया है, उसको क्या करें कि उसका जूस निकाल करके पिए, वो भी सर्दी में फायदेमंद है। जैसा कि मैंने हल्दी के लिए बताया कि ये तो बहुत बढ़िया है, एंटीबायोटिक का भी काम करता है, इन्फेक्शन को भी रोकता है। इस नाते आप इसका सेवन जरूर करें। दूध में 1 चुटकी हल्दी डाल करके बढ़िया से पका लें और भोजन के 20 मिनट बाद इसको पिए। 2 दिन 3 दिन पीने के बाद रोक दें। सर्दी अपने आप, जुकाम अपने आप, नाक का बहना अपने आप सब ठीक हो जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। धन्यवाद। मैं डॉक्टर चड्डा।